राम हमारे पूर्वज ऐसे हैं, राम जो है श्री राम जी क्षत्रिय कुल में पैदा हुए हैं और हम भी क्षत्रिय कुल में पैदा हुए हैं। राम जी जो है सूर्यवंशी थे, हम भी सूर्यवंशी हैं। वे भी भारतीय थे, हम भी भारतीय हैं। वो भी भारत में पैदा हुए, हम भी भारतीय हैं। अखिलेश यादव के अब्बा जान ने ही जो है कार सेवकों के ऊपर जो है राम भक्तों पर गोली चलवाई थी। तो अखिलेश यादव भी स्वीकार नहीं करेंगे, ना वो चाहते हैं कि वहाँ मंदिर बने। जिसके अब्बा जान ने गोलियां चलाई हो राम भक्तों पर, वो ना वहाँ जाएंगे और ना इसको स्वीकार करेंगे। क्यों? क्योंकि जो बाबरवादी लोग हैं, बाबर फैन क्लब के सदस्य हैं, वो वोट उनके नाराज ना हो जाए, इसीलिए कांग्रेस है और इसी तरह समाजवादी पार्टी है। ये लोग तमाम लोग नहीं जाएंगे।